एक छोटा सा बाबू अपनी फैमिली के साथ घूमने गया था। रास्ते में गाड़ी से अचानक वह नीचे गिर गया। थोड़ी देर बाद एक नन्हा कुत्ता वहां से गुजरा। उसने देखा कि बाबू जमीन पर अकेला। अपने छोटे से साइकिल में उसे बिठाया और सीधा अपने घर ले गया। वहां उसने बाबू को नहलाया, साफ किया, फिर उसके लिए खाना बनाया और प्यार से उसे खिलाया। बाबू धीरे धीरे ठीक हो गया। फिर कुत्ते ने उसकी फैमिली को ढूंढा और उन्हें बाबू को सही सलामत लौटा दिया। बाबू की मां ने रोते हुए कुत्ते को गले लगाया। और तुम सब्सक्राइब करो दोस्त।